यहां मैं आपसे दो चीजें कहूंगा कि रमजान में आप ये दो काम करें कि जब आप कुरान को पढ़ रहे हैं ना या कुरान को सुन रहे हैं अगर कोई कुरान की आयत आपके दिल को जाकर टच करती है और आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं तो वो अल्लाह की तरफ से एक साइन है आपके लिए निशानी है कि वहां आप रुक जाएं और उस आयत पर गौर करें उसमें थोड़ा वक्त लगाएं देखें कि वो आयत क्या बात कह रही है इसलिए कि आपके लिए हो सकता है कि जिंदगी का बहुत बड़ा पैगाम उस आयत के अंदर हो दूसरी बात मैं ये कहूंगा आप पढ़ रहे हैं तर्जुमे और तफसर के साथ तो कोशिश ये कीजिए कि जहां अल्लाह सुबहान तला कोई सवाल कर रहे हैं आप वहां रुक कर उस सवाल पर गौर कीजिए और फिर देखिए कि अल्लाह सुबहान तला उसका क्या जवाब दे रहे हैं वहां सवाल महज सवाल नहीं होता है वो आपकी और मेरी रहनुमाई के लिए उसमें एक बहुत बड़ा पैगाम होता है